بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المكين المبين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے ہم آپ سے مل کر سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین ورب المغربین وسیلۃ فی الدارین جد الحسن والحسین صبح کائنات کے شمس الضحا شام کائنات کے بدر الدجا محمد عربی روحی فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ اقدس میں درود شریف کا تحفہ پیش کریں محبت سے پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا مولانا محمد بارک سلم صلی علی صلاتن و سلامن علی کا یا رسول اللہ محبت کی نظر اہل وفا کی شان پیدا کر محبت کی نظر اہل وفا کی شان پیدا کر بلندی اور پستی میں ذرا پہچان پیدا کر اور نہ ہو ماحول سے مایوس دنیا خود بنا اپنی نئی آندھی نئی کشتی نئے طوفان پیدا کر اور مزہ ہے دیکھیے یہ بہت آپ لوگ جہاں بیٹھے ہیں اور جہاں دیکھ رہے ہیں آج ہم لوگ تقریر کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں اور علامہ علیم الدین علیہ الرحمٰ سے آپ کی اتنی محبت ہے تو آپ باقاعدہ پورے گاؤں میں مل مل کر کے 100 200 400 ملا کر کے بڑی کانفرنس کی یہ دین میں روزگار کھڑا کر دینا ہوتا ہے محبت پیدا کیجیے اور تھوڑا خرچہ کیجیے اور اس سے جذبہ بنائیے اور ایک اس علاقے میں کوئی بھی اس طرح نہیں ہے کہ بھائی ایک مشہور ہو ہمارے جھارکھنڈ میں ہمارے مدھو پور میں شاید مقرر پورا ہندوستان گھومتے کسی علاقے میں اگر ایک عالم ہوتے نا تو ان کو تیل مسئلہ لگا کر کے اتنا لوگ آگے بڑھا دیتا ہے جن کے نام پہ وہ لوگ سب جاتے ہیں ہمارے علاقے میں علامہ علیم الدین صاحب علیہ الرحمٰ اس وقت کے جس وقت لوگ کچھ جانتے نہیں تو اس ٹائم میں اس نے دین پھیلایا سائیکل میں چل چل کر کے اور عالم جو آج نظر آ رہے ہیں نا سب ان کو ہلکے میں آپ لوگ مت لیجئے اور آپ لوگ اتنا ہلکے میں لے کر کے آج اسلام کو بڑی کمزور کر دیے ہو ایک انگلش میڈیم میں بھیجنے پر اسی چتناڑی سے 600 روپیہ دیتے ہو مدھو پور میں لیکن ایک امام آپ کے بچے کو قرآن پڑھاتا تو آپ 100 روپیہ دینا نہیں چاہتے ہو اور پھر کہتے ہو اسلام خطرے میں قرآن مٹانے کے لیے لوگ تلا ہوا ہے آپ اپنے بچے کو خود قرآن پڑھانے کے لیے آپ پریشان نہیں رہتے ہو اس لیے مسلمانوں اپنی زندگی میں اپنے لائف میں اپنے بچوں کو قرآن پڑھا دو ترجمہ کرا دو تاکہ کوئی اگر ناپاک ملے اٹھے قرآن کو مٹانے کے لیے تو آپ نے حشر نہیں دیکھا ایک لٹھا تھا کہ قرآن کے 26 آیتوں کو نکال دیں گے لیکن اللہ نے اس کو دین سے نکال دیا ایمان سے نکال دیا ٹوپی والا تھا ٹیکا والا ہو گیا سجدہ والا تھا گھنٹا والا ہو گیا فاتحہ والا تھا ہنومان چالیسا والا ہو گیا جنازہ والا تھا چتا والا ہو گیا ادھر والا تھا ادھر والا ہو نہیں دیکھے تو قرآن مٹانے والے مٹ گئے کیونکہ قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا زمانہ لاکھ بدلے گا قرآن نہ بدلا جائے گا اس لیے ہم نے پیغام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مشرق اعلی حضرت عظمت قرآن اس لیے ہم لوگ پیغام دیتے کہ صحرا میں جنگلوں میں بیابان میں پڑھو صحرا میں جنگلوں میں بیابان میں پڑھو مینار گر پڑے ہیں تو میدان میں پڑھو یہ بے خبر نجومی تمہیں کیا بتائیں گے کل ہونے والا کیا ہے یہ قرآن میں پڑھو ہم نے قرآن پڑھنا چھوڑ دیا آج ہمارے مدرسے بند ہو گئے کورونا وائرس کا تیسری لہر چوتھی لہر یہ لہر جب تک بی جے پی رہے گی لہر ختم نہیں اپنے مدرسے کو اسی دور میں بچاؤ آج مدرسے کے اسٹاف مجبور ہو گئے ہیں تنخواہ نہیں مل رہی ہے پتہ ہے آپ کو امامت کے لیے جگہ کھوج رہے ہیں یا پھر کوئی کاروبار نہیں کر پا رہے ہیں
हालात देखिए, आपके यहाँ जो मदरसा है तो इसको मोहल्ले वाले मिलके इसको चलाइए, दो तीन आलिम रखिए, इतना गांव इतनी बड़ी बस्तियां है, उस मिशन को आगे लेके बढ़ाइए। सिर्फ जलसे में बैठ करके नारा लगा लेने से आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। ये तो मोहब्बत इश्क रसूल के जज्बात में लगाते हो, लेकिन उस जज्बात को दिखाना भी होगा। तालीम सबसे कमी हमारे समाज में, सबसे कमी तालीम है। आज हमारे बच्चे के हाथ में मोबाइल है, कुरान हाथ में नहीं है। अपने बच्चों के हाथों में कुरान दे दो, मोबाइल ले लो, भविष्य उनके अंधकार मत डालो। शिक्षा ही से इंसान रोशन होता है, वो समाज आगे बढ़ता है। जिस समाज में तालीम है, जिस समाज में पढ़ाई है, वही समाज आगे बढ़ गया। आज हमारे समाज में इल्म नहीं है, एगो आलिम रखे उसके पीछे पूरा गांव हाथ धोके पड़ा हुआ है, नहा धोके पड़ा हुआ। एगो इमाम रख लिया उसके पीछे 5,000 दे रहा, हर पूरा गांव हाथ धोके नहीं नहा धोके तेल लगा के पड़ा हुआ इमाम को धोने के लिए। हाँ, अजब माहौल हो गया। इमाम अगर बाजार चला जाए तो बस सदर को पूछ के जाओ, सिगरेटी पूछ के जाओ। हर इस दौर में हर मोहल्ले के सदर सिगरेटी अनपढ़ जाहिल माता या पियंकर नमाजी आइए नहीं, बस भी नहीं कर दिया गांव का सदर बना दिया, थोड़ा सा नेता हो गया, पैसा हो गया, गांव का सिगरेटी बना दिया। अरे इमाम के ऊपर चढ़ाओ, इमाम साहब काल कहाँ मरल ले कि तुर घर मरते जब जब मोहल्ले जी मोहल्ला मोहल्ला होते। हाँ, चोर जो है जिसके पास मार्बल टेस्ट है, सदा सिगरेट है। लोगों दौलत देख के सदा सिगरेट मत बनाओ, गरीब के झोपड़ी में है, चटाई पे सोता है, हलाल का एक लूमा खाता है। मस्जिद के सदर बना दो, सिगरेट ही बना दो, वहां दौलत नहीं देखी जाती है। एक अमीर, एक गरीब, एक अमीर से 500 साल पहले जन्नत जाएगा वो दौलत के बुनियाद पे। अगर जन्नत जाता तो कारून सबसे पहले जाता। इसलिए दौलत को मत देखना, वो कुरान गरीब को बना दो, कोई आलिम को बना दो, जो गांव में इल्म है उनको बना दो, उनके दिल में दर्द होता है। वो लेसान नहीं है, हम लोग क्या देगा, आलिम लेसान नहीं है, कल ले लेगा। ये हाल है, इसलिए मौलाना मुद्दीन साहब मरहूम मग़फ़ूर अल्लाह ताला जल्ल फ़िरदौस में आला मकाम अता फरमाए, अरे माशाल्लाह। मोहब्बत होती है, जब आलिम उलमा मैक पे खड़ा हो जाए तो कुछ नवाज दीजिए। हम लोग कहाँ की, हम एटीएम मर पे हूँ, हम लोग यही है। अब जो वो शहर में पर खड़ा हो तो 20 रुपया दे दीजिए। अरे देखिए, एक आदमी इतराज किया था, हजरत एक बात बताए, बताया कि ऐसा है कि मौलाना इतना सस्ता का है। एक पढ़ा लिखा डॉक्टर था, वो हकारत से नजर में बोल रहा था कि मौलाना साहब अच्छा ये बताइए कि आलिम इतना सस्ता का है, मास्टर महंगा, प्रोफेसर महंगा, डॉक्टर महंगा, लेकिन मौलाना इतना सस्ता, 5,000 6,000 आखिर सस्ता क्या रखा। हमने कहा सुनिए, दुनिया में सबसे ज्यादा सस्ता क्या है, बोल नमक। हमने कहा कि अल्लाह ने इस नमक को सस्ता क्या रखा। नमक अगर 1,000 रुपया किलो होता तो खरीदते भाई, नमक के बगैर खाना होता तो। नमक खाने के लिए जरूरी है, बगैर नमक के खाना खा ही नहीं सकते हो। तो खाने में नमक की जरूरी है, बगैर नमक से खाना बन ही नहीं सकता। तो नमक सस्ता इसीलिए ताकि गरीब अमीर रोड पे फुटपाथ पे सब नमक खरीद के खाने का मजा ले ले। ओलमा सस्ता इसीलिए अल्लाह ने रखा है ताकि ये ओलमा सस्ता रहेंगे तो गरीब भी अपने झोपड़ी पे बुलाएगा, चटाई पे भी बैठाएगा, महल में भी बुलाएगा, ताकि सस्ता रहे। दीन में ओलमा जरूरी है, बगैर आलिम के दीन का मिशन चल ही नहीं सकता। जैसे नमक के बगैर जिंदगी नहीं, अब नमक पे एतराज करोगे इतना सस्ता का है तो उनके बगैर नहीं चल सकता। इसलिए आलिम के बगैर दुनिया नहीं चल सकती है, इसीलिए हम लोग सस्ते में। लेकिन आप लोग और सस्ता मत कीजिए, और सस्ता मत कीजिए, हल्का मत लीजिए। हम लोग की तनख्वाह इस दौर में अगर 12,000 से कम कोई कमेटी वाली दे रही है कमेटी वाला, तो समझ लीजिए कि वो जुल्म कर रहा है। कयामत के दिन सोसाइटी को सब पूछा जाएगा कि पूरी दुनिया में जब 300-400 हाजिरी होती थी 500, तो इमाम को 200 में क्या खटाता था। इंसाफ दो, इतना आसान है, जुल्म करते हो 4-5,000 देके
हम लोग पूरी दुनिया की बात बोलते हैं कि समाज ऐसा है, इल्म हासिल करो, सब की बात हम लोग बोलते हैं, हम लोग की बात कोई नहीं बोलता है। आज लोग इतराज करता है कि देखिए आरएसएस के लोग कहाँ चले गए, आज कोर्ट में, अदालत में, थाने में जाओ तो आपकी सुनाई नहीं होती। भला ये आरएसएस मिजाज का है, जज जज फैसला कर दिया, ये आरएसएस के मिजाज का है। 100 साल मेहनत किया भैया, 100 साल मेहनत किया है। जिस टाइम में आपके पिताजी मोड़ पे बैठ के मौलाना बुराई करता था, उस टाइम में उसके पिताजी कमा करके अपने बेटे को आईएएस बनाता था, अपने बेटे को आईएपीएस बनाया था, अपने बेटे को वकील जज बनाता था। जिस टाइम में तेरा बेटा रोड में बैठ करके फ्री फायर पबजी खेलता है, उनका बेटा उठ के ट्यूशन और स्कूल जाता है, जब आपका बेटा मदरसे से भाग जाता है, उस टाइम में उसका बेटा सरस्वती शिशु मंदिर में जाके एडमिशन ले करके वो बड़े बड़े मास्टर प्रोफेसर बनता है। आज उनके सामने तुम क्यों कहते हो कि हम कमजोर है? अरे इस्लाम कभी कमजोर नहीं हुआ है, इस्लाम कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है, सुबह कयामत तक जिंदा रहेगा। इस्लाम मिटाने वाले मिट गए हैं, लेकिन इस्लाम ना मिटा है ना कभी मिटा। इसलिए अभी तीन को घुसा है, कालीचरण अंदर, ये तीन अर्चिमानंद अंदर, क्या कहते हैं वो वसीम रजवी, जनधन चंद्रशेखर, क्या नाम है, जितेंद्र त्यागी अंदर, और पहले 17 बाबा अंदर घुसा। कोई मौलाना को देखे घुसते हो? वो लोग खाली खिलाफ ही बकता। हम लोग आज तक किसी मजहब के धर्म के खिलाफ नहीं बकते हैं। भारत में रहना हो तो सब एक बन के रहो, तुम्हारा जितना अधिकार उतना मेरा अधिकार है। पर मुसलमान को भारत से भगा देंगे। 2021 में डेट था, 22 हो गया, कोई भगा लतेश के मामू घर में बसे हैं, भगा। अरे हमारे बाप की जागीर है तो अपने बच्चों को पढ़ाओगे तब ने उसका इतिहास पता होगा, कैसे भगाओगे? अंग्रेजों का झंडा उखाड़ के, ब्रिटिश सरकार का झंडा लाल किला से उखाड़ के फेंकने वाला कोई संगी नहीं था, मुसलमान था। पहला तिरंगा भारत का लाल किले पे लहराने वाला भी मुसलमान था, झंडे का रंग बनाने वाला भी मुसलमान था, इनकलाब जिंदाबाद कहने वाला भी मुसलमान था। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं, इनके ये गुलशन कहने वाला भी मुसलमान, सब तो हम ही हैं। जहां तिरंगा लहराते हो बनाया हो मुसलमान का है। तुम इतिहास पढ़ना छोड़ दिया है, अपने समाज के पीछे हाथ धो के पड़ गया है। समाज के पीछे मत पड़ो, खानदान के पीछे मत पड़ो, गोतिया भैया के पीछे मत पड़ो, बच्चों को पढ़ाओ, मदरसा चलाओ। मसा इस्लाम जो आपके मोहल्ले में है, इस मदरसे को आबाद कीजिए, इसको खूबसूरत बनाइए। टाइम मिले तो आके 10 मिनट बैठिए, स्टाफ को बढ़ाइए। इंशाअल्लाह उल अजीज जो भी आलिम दीन आएंगे, बैठ कर शायर इस्लाम आएंगे, 10-20 मिनट सब बोलेंगे, वक्त बहुत कम है, काम बहुत ज्यादा है। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करता हूँ, जिस आयत को मैंने पढ़ाया, ए ईमान वालों इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। पूरा मजमा मेरे साथ पढ़े कल मैं हक ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।